नंबर 1 कपालभाति प्राणायाम फेफड़ों से बलगम और विषैले तत्व निकालता है। नंबर 2 अनुलोम विलोम प्राणायाम फेफड़ों की कार्य क्षमता और ऑक्सीजन आपूर्ति बढ़ाता है। नंबर 3 भुजंगासन श्वसन तंत्र को मजबूत और साफ करता है। नंबर 4 सूर्य भेदी प्राणायाम सांस के मार्ग को खोलता और जमाव घटाता है। नंबर 5 भ्रामरी प्राणायाम फेफड़ों की सूजन और जकड़न नियंत्रित करता है। नंबर 6 मंडूकासन छाती के दबाव को घटाता और श्वसन मार्ग खोलता है। नंबर 7 पवन मुक्तासन छाती और गले के बलगम को घटाता है। नंबर 8 ताड़ासन श्वसन क्षमता और लचीलेपन को सक्रिय करता है। नंबर 9 शवासन श्वसन क्रिया की थकान और तनाव घटाता है।